نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع بصير صدق الله مولانا العظيم ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود پاک اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين باب جبریل کے پہلو میں ذرا دھیرے سے باب جبرائیل کے پہلو میں ذرا دھیرے سے فخر جبریل کو یوں کہتے ہوئے پایا گیا اپنی پلکوں سے ذرے یار پہ دستک دینا اونچی آواز ہوئی عمر بھر کا سرمایا گیا نہ پوچھ ان خرقہ پوشوں کی ارادت ہو تو دیکھ ان کو یدے بیضہ لیے بیٹھے ہیں اپنی آستینوں میں اور اللہ اللہ کیے جانے سے تو اللہ نہ ملے اللہ اللہ کیے جانے سے تو اللہ نہ ملے اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے ہیں۔ انتہائی عزت و توصیف پروردگار عرض و سما کے لیے جو کائنات کے ذرے ذرے کا پالنہار ہے، بے حد و بے حساب درود و سلام نبی پاک صاحب لولاق اور آپ کی آل پاک کے لیے جو سارے جہانوں کے لیے رحمت بن کر تشریف لائے، زینت مسنت صدارت، دانائے راز، پیر طریقت، راہبر شریعت، حضور قبلہ دیوان صاحب، دامت برکاتکم القدسیہ، سجادہ نشین آستانہ عالیہ اجمیر شریف، محفل پاک میں شریک جملہ برادران طریقت، میرے لیے یہ سعادت ہے کہ آج کی اس مقدس عزت مآب محفل مبارکہ میں مجھے چند کلمات خیر ادا کرنے کا موقع نصیب ہو رہا ہے، اس یقین کے ساتھ کہ پروردگار عالم میرے ان کلمات کو اپنی عظیم و شان بارگاہ میں قبول فرمائے اور ہمارے لیے اسے ہدایت کاملہ کا ذریعہ بنائے۔ برادران اسلام، موضوع مجھے دیا گیا کہ ادب اور احترام انسان کے لیے کتنا اہم ہے اور وہ دیتا کیا ہے۔ کہا جاتا ہے آپ سے پیدا ہونے والا ایک وجود علم اتنا اور اطاعت اتنی کہ ترقی کرتے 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 معلم الملاکوت فرشتوں کا استاد بن جاتا ہے، پھر پروردگار عالم مٹی سے ایک انسانی وجود کو تیار فرماتا ہے اور فرماتا ہے کہ میں نے اس کو مٹی سے پیدا کیا، اس کے اوپر اپنی خلافت کا بھی تاج رکھا اور نبوت بھی عطا فرمائی، اور پھر فرمایا کہ اے جمیع ملائکہ اب انہیں سجدہ کرو۔ سب سجدے میں پڑ گئے، ایک اکڑ گیا، ابا واستکبر، انکار کیا اور تکبر کیا۔ اللہ پاک نے فرمایا فخرج فإنک رجیم، دفع ہو جا میری بارگاہ سے، تو دھتکارا ہوا ہے۔ بھئی اس سے کیا غلطی ہوئی؟ کیا اس نے اللہ کی توحید کا انکار کیا؟ نہیں۔ کیا اس نے قیام کا انکار کیا؟ بالکل نہیں۔ کیا اس نے رکوع کا انکار کیا؟ بالکل ایسا نہیں ہے۔ کیا اس نے سجدے کا انکار کیا خدا کے لیے؟ کہا نہیں، میرے رب میرے سارے سجدے تیرے لیے۔ بلکہ ابلیس کی توحید اتنی کامل و اکمل تھی اور وہ اللہ کے ہاں سجدے کا اتنا شدید عادی تھا
कि जब अल्लाह पाक ने अपने महबूब को सजदे का हुक्म दिया तो उसने कहा मालिक मैं तेरी तौहीद में इतना पक्का हो गया हूं कि अब तेरे सिवा किसी और को मानने को तैयार नहीं हूं। लेकिन रब्बुल आलमीन ने फरमाया नहीं, ये शैतानी तौहीद है, रहमानी तौहीद क्या है, जिस जिसको वो मनवाता जाए उसको मानते चले जाओ तो ये तौहीद हकीकी है। परवरदिगार आलम ने उनकी तौहीद को कबूल किया जो खुदा को भी सजदे करते थे, कयाम करते थे, रुकू करते थे, लेकिन निगाह इस बात की तरफ रहती थी कि कोई एक लम्हा ऐसा ना आए कि मेरा यार मुझसे नाराज हो जाए। इसको खौफ बिल मोहब्बा कहा जाता है, ऐसा डर कि जिसमें हर लम्हे ये कैफियत रहे कि मेरा कोई अमल महबूब की बारगाह में नाराजगी का बाइस न बने। वो मलाइका जो हर लम्हे खुदा की रजा के जो है वो जस्तजू में लगे रहते थे, उन्हें जब इशारा मिला कि आदम को सजदा करो, जमी मलाइका सजदे में पड़ गए। इसलिए कि वो नूरी मखलूक थे, नूर इंसान को परवरदिगार आलम की तरफ रुजू का मौका फराहम करता है। बाहर सूरत पहले आदम की जो नबुव्वत से भी सरफराज थे, खिलाफत इलाहिया का ताज भी उनके सर पे था, इबलीस ने उनके अदब और एहतराम से इनकार किया। ये याद रखिए कि आदम अलैहिस्सलाम को सजदा इबादत का सजदा नहीं था, नमाज वाला सजदा नहीं था। कई लोगों को सुना तबलीग कर रहे होते हैं, कहते शैतान ने एक सजदा छोड़ा तो रांदा दरगाह हो गया, जन्नत से निकाल दिया गया, आप पांच वक्त की नमाज के सजदे छोड़ेंगे तो आप जन्नत में जा कैसे सकते हैं। भाई वो नमाज का सजदा था भी नहीं। और ये याद रखिए, नमाज का सजदा कभी गैर खुदा के लिए रोजे अव्वल से लेकर आज तक और ता अब्दुल आबाद, इबादत का सजदा गैर खुदा के लिए जायज ही नहीं है। वो सजदा ताजीमी था जो दो मकाम पे जायज हुआ, एक हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के लिए जो उनके भाइयों को और वालिद को हुक्म दिया गया, और एक हजरत आदम के लिए जो तमाम नूरी मखलूकात को हुक्म दिया गया। अच्छा, उस लम्हे इबलीस ने हाथ रोका तो जन्नत से निकाल दिया गया, उसने नबी की ताजीम ना की, अल्लाह के खलीफा की ताजीम ना की, खलीफतुल्लाह फिल अर्द की ताजीम ना की। फिर वही रब्बुल आलमीन उससे कहीं बड़ी इज्जतों का ताज हजरत जिब्रील अमीन के सर पे सजाते हैं। हर नबी के पास पैगाम इलाहिया लेकर आ रहे हैं, तसलसल से आ रहे हैं। एक वक्त आता है कि जब अल्लाह पाक ने तमाम नबियों के ईमान की तकमील का सबब और इस कायनात की तखलीक का सबब जाते मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस कायनात में जहूर होता है, आका तशरीफ लाते हैं, शबे मेराज जिब्रील अमीन ने मेरे आका के कदमैन पे बोसा दिया, कहा है जिब्राइल पहले कभी चूमे नहीं, आज क्यों चूम रहे हो? कहा कि या रसूलल्लाह अपनी मर्जी से नहीं चूम रहा, चुमवाने वाला रब खुद चुमवा रहा है। ये जिब्राइल का इम्तिहान था, क्योंकि जब जिब्राइल पहली वही लेकर रसूलुल्लाह की बारगाह में आए, कहा इकरा पढ़िए, मेरे आका ने फरमाया माना बिकारेन, मैं पढ़ने वाला नहीं हूं। ये नहीं कहा मैं पढ़ा हुआ नहीं हूं, लोगों ने इसका तर्जमा किया मैं पढ़ा हुआ नहीं हूं, ये बेअदबी वाला तर्जमा है। मौलाना मौदूदी को नहीं समझ आई मेरे तर्जमा क्या करना है कुरान और हदीस का, माना बेकार है, इसमें फाइल का सीधा है, मैं पढ़ने वाला नहीं हूं। जिब्राइल ने फिर कहा इकरा, रसूल खुदा फरमाते हैं माना बेकार है, तेरे कहने से मैं नहीं पढ़ने वाला, क्योंकि वो बार बार ये कह रहा था पढ़िए, कहा मैं तो तेरे कहने से पढ़ने वाला नहीं हूं। तीसरी बार जब कहा ना इकरा बिस्मि रब्बिक, अपने रब के नाम के साथ पढ़िए। अच्छा, तीनों बार जिब्राइल ने रसूलुल्लाह को अपनी बाहों में लेकर जोर से दबाया, ये उसका एक अमल था। तीनों बार मेरे आका मुस्कुराए, फरमाया तू जिल कुव्वा है ना, ताकतवर फरिश्ता है, लेकिन मुझे तेरी ताकत ज्यादा नहीं है। तीनों बार मेरे आका मुस्कुराए, और जब कहा इकरा बिस्मि रब्बिक, फिर मेरे आका ऐसा पढ़े, ऐसा पढ़े कि जिब्रील आकर हाजिर होते, अर्ज करते हैं अलीफ, आका फरमाते हैं अलिम, तो जिब्रील कहते हैं लाम, मेरे आका फरमाते हैं फहिम, तो जिब्रील कहते हैं मीम, मेरे आका फरमाते हैं मैंने जान लिया। जिब्रील हाथ बांधे खड़े हैं, अल्लाह की इज्जत की कसम सिदरतुल मुंतहा से लेकर आया हूं, मैं बेखबर हूं अलीफ का क्या माना।
लाम का क्या माना है, मीम का क्या माना है, सुबह कयामत तक जुमला मुफस्सिरीन ये कह के खामोश हो गए। हाजा सिर्रुम बैनिल्लाह व बैन रसूल, ये अल्लाह और रसूल के दरमियान राज है, कोड वर्ड है, इन्हें या खुदा जाने या मुस्तफा जाने। अरे जिब्राइल अगर उस्ताद होते तो अलिफ लाम मीम के मौका पर जिब्रील हैरत की तस्वीर ना बनते। लोगों ने जिब्रील को उस्ताद बना दिया और मुस्तफा करीम को शागिर्द लिख दिया। अब मेराज की रात जिब्राइल का इम्तिहान है कि जिब्राइल तेरी बड़ी शान है, बड़ा मुकाम है, फरिश्तों का उस्ताद, हम फरिश्तों में सबसे मुअज्जज फरिश्ता हमने आपको बनाया है। आज आपका इम्तिहान है कि सारे नबियों के पास आने वाले ए जिब्राइल अमीन, आज देखते हैं कि क्या तेरे अंदर अदब है या नहीं। वो पहले नबी थे, ये आखिरी नबी है, वहां पहला इम्तिहान था, यहां फरिश्तों का आखिरी इम्तिहान है। ए जिब्राइल सारी अजमतों समेत कदमे मुस्तफा पे झुक, ताकि पता चले कि अव्वल वो इबलीस जिसने नबुव्वत से हाथ खींचा था, अदब से हाथ खींचा था, जन्नत से बाहर निकाल दिया गया, और जब मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों के बोसे दिए तो मेरे आका ने फरमाया जिब्राइल कोई मजा भी आया? कहा न जन्नत की कलियों में देखा, गलियों में देखा, मजा जो तुझ मोहम्मद की तलियों में देखा। आका जो यहां मजा आया है वो मशारिक व मगारिब में नहीं, जन्नत की तमाम नेमतों में नहीं, जो मजा आपकी तलियों में आया है। बरादरान इस्लाम, जिब्रील भी अपने इम्तिहान में कामयाब हो गए। कुरान हकीम पुकारा या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ये आपसे और मेरे साथ खिताब है। मेरे उस्ताद गुलाम थे सुल्तानुल हिंद ख्वाजा अजमेरी के, और जब उनसे हमने पूछा कि हुजूर आपका आबाई सिलसिला कादरियत है, कभी कादरियों में भी मुरीद कर लिया करें, तो आप हमेशा फरमाते हम गुलामों में अच्छे लगते हैं। ये सिलसिला चिश्तिया ये गुलामी वाला सिलसिला है, ये अदब व एहतराम वाला सिलसिला है। जहां अदब अपनी इंतहा को छू ले उसके अंदर आपको चिश्ती निजामी रंग नजर आएगा। जहां अदब बिल्कुल कह लें कि जहां इंसान अपने परों को समेट ले जैसे जिब्राइल समेट के आए थे, जहां इंसान अपने वजूद को और अदब की तमाम हदों को समेट कर हाजिर होता है उस रंग को देख ले तो वो चिश्ती निजामी। मैंने अमेरिका के अंदर एक बहुत बड़े सूफी बुजुर्ग के आस्थाने पे गया तो वहाँ मोंटाना रियासत में पहला वो कादरी सिलसिले के थे, उनका एक ही मज़ार है पूरे अमेरिका में। जब वहाँ हाजिर हुए तो जो वहाँ का केयर टेकर था सजादा नशीद, उसने जब मैं उनसे मिला तो मुझे यहाँ माथे की उंगली रख के ऊपर किया मेरे सर को और कहते हैं आप चिश्ती तो नहीं है? मैंने कहा हजरत मेरे माथे पर तो नहीं लिखा हुआ? तो कहने लगे नहीं, चिश्तियों का रंग अपना होता है और वो अदब पर मबनी होता है। कुरान हकीम ने कहा या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालों, जियाउल उम्मत जस्टिस पीर मोहम्मद करम शाह नजरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि जब ये आयात पढ़े ना या अय्युहल्लज़ीना आमनू तो रश किया करे अपने किस्मत पर कि हम जमीन पर चलने वाले इंसान रसूलुल्लाह की निस्बत से अल्लाह ने हमें कितनी इज्जत दी, अर्शे इलाही का मालिक बराए रास्त हमसे खिताब कर रहा है, ओ ईमान वालों, ए ईमान वालों, कितनी इज्जत है हमारे लिए कि मुस्तफा की निस्बत के सदके बराए रास्त अल्लाह रब्बुल आलमीन हमसे कलाम फरमा रहा है। फरमाया अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालों, ला तुकद्दिमू बैना यदय्यिल्लाहि व रसूलिही, अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म से आगे ना बढ़ो। हजरत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रदियल्लाहु ताला अन्हु एक दिन मस्जिद नबी में हाजिर हो रहे हैं और तस्करा हो रहा है पिछली अकवाम का, और उसमें लफ्ज आता है बैठ जाओ बनी इसराइल का, तो वाकया मेरे आका बयान कर रहे हैं मस्जिद नबी में। सैयदना सिद्दीक़ अकबर रदियल्लाहु का एक कदम मस्जिद नबी की चौखट से अंदर है और एक बाहर है, ना मस्जिद में दाखिल हुए हैं और ना ही मस्जिद से बाहर है, बिल्कुल दरमियान में। कानों में आवाज आई बैठ जाओ, सैयदना सिद्दीक अकबर वहीं बैठ जाते हैं। असहाबे पैगंबर अर्ज करते हैं सिद्दीक अकबर आप मक्के के बड़े जहीन बड़े ताजर बड़े कानून दान थे, ये क्या हो गया आपको?
या आपने क्या हरकत फरमाई आज? एक कदम अंदर रखकर मस्जिद में भी बैठ सकते थे, एक कदम बाहर रखकर बाहर भी बैठ सकते थे, बिल्कुल एक कदम अंदर और एक बाहर चौखट के ऊपर बैठने का क्या मतलब है? सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं, जब मेरे कानों ने ये सुन लिया आका से कि बैठ जाओ, अबू कुहाफा के बेटे अबू बकर की क्या हैसियत है कि मुस्तफा का हुक्म आए बैठ जाओ, मैं अल्लाह की इज्जत की कसम, मैं एक कदम आगे रखता तो भी गुमराह हो जाता, एक कदम पीछे रखता तो भी गुमराह हो जाता। क्या तुमने कुरान नहीं पढ़ा? या अय्युह लज़ीन आमनू ला तुक़द्दिमु बैन यदै अल्लाहि व रसूलिहि, ए ईमान वालों अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म से आगे न बढ़ो। मौला कायनात मौला अली शेरे खुदा एक बार अपने चंद साथियों के साथ जा रहे हैं जंगल से, एक बड़ा एक कदावर दरख्त जिसकी शाखें आसमान से बातें कर रही हैं, वहां से गुजरने लगे तो बैठने के करीब झुककर गुजरे। साथी कहते हैं, हुजूर इतना बड़ा दरख्त और आप इल्म और हिकमत के बादशाह हैं, इतना बैठने के करीब झुककर गुजरने में हिकमत क्या है? मौलाए कायनात फरमाते हैं, मेरे साथियों एक बार मैं रसूलुल्लाह के साथ यहीं से गुजर रहा था, उस वक्त ये दरख्त इतना बड़ा नहीं था, एक झाड़ी नुमा था। जब मेरे आका गुजरने लगे तो बैठने के करीब झुक कर गुजरे थे। मेरे अदब का तकाजा है और मेरे इश्क मोहम्मदी और अदब रसूल का तकाजा ये था कि ऐ दरख्त तू बड़ा हो गया है तो अली का इश्क रसूल भी कम नहीं हुआ, वो भी उतने ही जवान हो गया है। मैंने कहा गुजरना तो है, आका की अदा को अदा करके गुजरे, ये था अदब रिसालत। एक दिन जमीया साहब रसूलुल्लाह की बारगाह में बैठे हैं, कुछ सहाबा ने लिखा कि हजरत दहिया कलबी की शक्ल में थे, एक शख्स अजनबी आया, आकर सफों को चीरता हुआ रसूलुल्लाह के सामने दो जानों होकर बैठ गया। आज मैंने अपने उस्ताद जस्टिस पीर मोहम्मद करम शाह नजरी रहमतुल्लाह अलैह से लेकर इस चिश्ती खान वादे तक जिस जिस साहबजादगान को सज्जादगान को खुलाफा को देखा, तो जिस तरह नमाज में आप कादा अखीरा में बैठते हैं ना दो जानों, पूरी मजलिस में हमने अपने सूफिया और मशाइख को इसी तरह बैठे देखा, क्योंकि इस ईमान के साथ हाजिर होते हैं कि ये हुजूर की कचहरी में हम हाजिर हैं और आका दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद हैं। अच्छा, ये तरीका सिखाया किसने कि यूं दो जानों होकर बैठना है? सहाबा कहते हमने वो चेहरा पहले नहीं देखा हुआ था, वो चेहरा बड़ा रोशन था, हुजूर के सामने यूं घुटनों के साथ घुटने टेक कर बिल्कुल दो जानों बादब कादा अकीरा की तरह वो अजनबी आकर बैठे और पूछा मल मल ईमान? मेरे आका ने तशरीफ फरमाई ईमान ये ईमान है। वो फिर पूछते मल इस्लाम, इस्लाम क्या है? मेरे आका ने इस्लाम की तशरीफ फरमाई। सहाबा कहते हैं हमने समझा दीन मुकम्मल हो गया है, लेकिन अगला सवाल ये था मल एहसान, आका एहसान क्या है? मेरे आका ने फरमाया अंता अब्दुल्लाह कान्ना का तरा हो फाइन लम तकुम तरा हो फाइन ना हो यरा, कहे मेरे बंदों ए मेरे असहाब तुम अल्लाह की इबादत ऐसे करो गोया तुम उसे देख रहे हो, फाइन लम तकुम तरा हो फाइन ना हो यरा, और अगर तुम उसे नहीं देख रहे तो फिर इस यकीन से इबादत करो कि वो अल्लाह तुम्हें देख रहा है, वो रब तुम्हें देख रहा है। और औलिया अल्लाह यहाँ एक तर्जमा और करते हैं, सूफियाना तफसीर और है, फरमाते फाइन लम तकुन फाइन ना हु यरा, कि जब तू न रहे, जब तू अपने वजूद की नफी कर दे कि बस मेरा माही सल्ले आला, मैं तो कुछ भी नहीं, मैं तो कुछ भी नहीं, जब तू अपनी नफी करता है, जब अपनी फना की जात हो जाता है, फिर मकाम क्या मिलता है? फना के राज में बका का राज मुजमिर है, जिसे मरना नहीं आता उसे जीना नहीं आता। फाइन लम तकुन फाइन नाहू यरा, जब तू न रहे फिर इस यकीन से इबादत कर कि वो मालिक हर लम्हे तुम्हें देख रहा है, फिर वो तुम्हें देख रहा है, फिर उसकी निगाह नाज से तुम पोशीदा नहीं हो। बरादरान इस्लाम, सहाबा कहते हैं ये तीन सवाल करने के बाद वो शख्स उठा और हमारी नजरों से ओझल हो गया। हम बड़े हैरान परेशान हुए, ये था कौन, कैसे आया, अजीब था। नबी पाक ने फरमाया सहाबा जानते हो ये कौन थे?
या रसूल अजनबी थे, कोई बद्दू थे, कोई और थे, अजनबी थे, हमने इससे पहले ऐसे शख्स को नहीं देखा अपनी मजलिस में। नबी पाक ने फरमाया कि सहाबा ये जिब्रील अमीन थे और तुम्हें बारगाह रिसालत के आदाब सिखाने आए थे, और जो चीजें तुम्हारी जुबान पे सवाल बनकर नहीं आ रही थी लेकिन उम्मत के लिए जरूरी थी, अल्लाह ने जिब्रील अमीन के जरिए तुम्हारी मदद की और ये तीनों सवाल जिब्रील ने पूछकर तुम्हारे ईमान और इस्लाम की तकमील कर दी, तुम्हारी इबादत की तकमील कर दी है। तो जिब्रील अमीन जहां रसूलुल्लाह के कदमों को बोसा दे रहे हैं, वही जिब्रील अमीन नबी करीम साहिब औलाद के सामने दो जानों बैठ कर भी बता रहे हैं कि भी कदमों पे बोसे लेना। और ये जान लीजिए जिस तरह रसूलुल्लाह का कोई अमल अल्लाह की मर्जी के बगैर नहीं है, अल्लाह की इज्जत और जलाल की कसम नस्से कती है कि मलाइका का कोई अमल हुक्मे खुदाबंदी के बिना नहीं होता। अगर जिब्रील अमीन ने मेरे आका के सामने यूं कादा आखिरा की तरह दो जानों होकर बैठे तो हुक्मे इलाही से, अगर उन्होंने कदम मुस्तफा के और चूमा हुजूर के कदमों के बोसे लिए तो ये भी अल्लाह का हुक्म था। इसका मतलब है जिस तरह जिब्रील अमीन के लिए मोहम्मद अरबी पेशवा थे, अगर कोई मुरीद अपनी मुराद के बोसे ले, अगर कोई मुरीद अपने शेख के बोसे ले, हाथ के ले या पाँव के ले, ये कह लेना चाहिए ये हुक्म इलाही भी है, सुन्नत जिब्रील भी है, हुक्म इलाही भी है और कहिए सुन्नत जिब्राइल भी है। और अदब को एक और दायरे में समो कर देखिए, एक और रंग में दिखाने लगा हूं अदब का, कि बैठे हो इमाम हसन इमाम हुसैन पाक, बड़ा खूबसूरत तबसरा किबला नूरी सर फरमा रहे थे बड़े ही खूबसूरत अलकाबात से कि हुसैन बस हुसैन है, इमाम आली मकाम बड़ी शान बड़ा मर्तबा बैठे हो, अचानक इमाम हसन मुश्तबा तशरीफ ले आए। मैं आपसे पूछता हूं, मुझे बताइए क्या इमाम हुसैन बैठे रहेंगे या अपने बड़े भाई के एहतराम में फौरन खड़े हो जाएंगे? यहां इमाम हसन की औलाद आपके सामने मौजूद है और इनकी मौजूदगी में मैं आपको बता रहा हूं जितने फजाइल आका की अहादीस में इमाम हसन मुश्तबा के हैं इतने इमाम हुसैन के नहीं है। वो बड़े भाई हैं, सीनियर इमाम है, और अगर इमाम हुसैन बैठे हो इमाम हसन आए फौरन एहतराम में इमाम हुसैन खड़े हो जाएंगे, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। दोनों इमाम बैठे हो और अचानक मौलाए कायनात मौला अली शेर खुदा आ जाए तो क्या ये दोनों बेटे दोनों फरजंद दोनों साहबजादे दोनों शहजादे बैठे रहेंगे या एहतराम में खड़े हो जाएंगे? यकीनन खड़े हो जाएंगे। ये तीनों हस्तियां बैठी हो और सैयदाए कायनात तशरीफ ले आए कि याद रखिए सूफियाए चिश्त के हां मुकद्दस मुकद्दरात और मुकद्दस बीबियों के बराए रास्त नाम नहीं लिए जाते। अदब का तकाजा तो यह होता है कि अपने शेख का नाम भी बराए रास्त अपनी जुबान से ना लिया जाए, लेकिन हमारे यहां तो बहुत बहुत बड़े बड़े बदतमीज लबो लहजे से लोग उन हस्तियों की बारगाह में जुबान दराजी कर लेते हैं कि जिन हस्तियों के नाम फरिश्ते भी एहतराम से लेते हैं। अच्छा, सैयदाए कायनात जब तशरीफ लाएं, मौला अली भी बैठे हो इमाम हसन हुसैन भी बैठे हो तो क्या तीनों हस्तियां बैठी रहेंगी या सैयदाए कायनात के एहतराम में खड़े हो जाएंगे? यकीनन खड़े हो जाएंगे। अच्छा, ये चारों हस्तियां तशरीफ फरमा हो और अचानक रसूल खुदा तशरीफ ले आए तो क्या ये चारों बैठ के इस्तकबाल करेंगे या खड़े हो जाएंगे? भाई, जिस नबी के लिए मूसा पैगंबर कब्र में लेटे नहीं खड़े होकर इस्तकबाल करें और आका की आल पर दुरूद भेजे, अगर पैगंबर मूसा अलैहिस्सलाम इस कदर एहतराम करें मेरे आका का कि आका और उनकी आल पर मूसा कब्र में खड़े होकर दरूद और सलाम भेजे तो यकीनन ये चारों हस्तियां भी बैठी नहीं रहेंगी, इमामुल अंबिया के इस्तकबाल में खड़े हो जाएंगे। ये पंज तन पाक बैठे हो और अचानक हजरत अबू तालिब आ जाए, क्या बात है, मुझे बताएं मेरे आका के मुरब्बी मेरे आका के मोहसिन मेरे आका की परवरिश करने वाले हजरत अबू तालिब तशरीफ ले आए, पंज तन पाक का पूरा गुलदस्ता एहतराम में खड़ा हो जाएगा।
अरे जिनके एहतराम में पूरा इस्लाम खड़ा हो जाए उन्हें हजरत अबू तालिब कहते हैं। और हजरत अबू तालिब का अदब और एहतराम देखिए, बीसियों बार ऐसा हुआ कि आका मौजूद नहीं है, खाना लग गया, लो तो घर में कहने लगे सब कि खा लीजिए। हजरत अबू तालिब कहते हैं जिसने भूख मिटानी है वो खा ले और जिसने खाना खाना है वो इंतजार कर ले, जब तक मेरे मोहम्मद अरबी तशरीफ नहीं लाएंगे मैं नहीं खाना खाऊंगा। एहतराम का आलम ये होता था। लोग आए कि हुजूर बारिश नहीं हो रही, कहा क्यों नहीं होती, का सबब नहीं पता। उठाया मोहम्मद अरबी को काबे की दीवार से चिमटा के कहा मालिक ये तेरा प्यारा है, इसके सदके बारिश अता फरमा। रसूलुल्लाह फरमाते हैं कि जब हिजरत की रात बिस्तर पर मौलाए कायनात को लिटाने लगे मेरे आका की आंखें बरसने लग गई। कहा या रसूलुल्लाह क्यों रो रहे हैं? कहा कि ए मेरे चचा जात, ए आखिर दुनिया फिल आखिर दुनिया वल आखिरा या अली, ए दुनिया और आखिरत के मेरे भाई अली, मुझे बचपना याद आ गया, मुझे शाबे हजरत सैयदना अबू तालिब की घाटी वो याद आ गई। कहा क्या होता था वहां? कहा ए अली, ये बिस्तर बदलने की रिवायत आज की नहीं है, ये बड़ी पुरानी है। हजरत अबू तालिब रात भर तलवार नंगी हाथ में लहराकर आपकी और मेरी चारपाइयों के इर्द गिर्द तवाफ करते थे और अक्सर रात को मुझे आपकी चारपाई पर और आपको मेरी चारपाई पर लिटा देते कि अगर कोई आए दुश्मन हमला करे मेरा अली कुर्बान हो जाए, अल्लाह का नबी महफूज रह जाए। इतना अदब था बारगाहे रिसालत का, इस कदर एहतराम किया करते थे। और जब कभी कोई बात होती तो एक ही जुमला होता था, ए रसूले खुदा आप अल्लाह के दीन की दावत देते रहिए जब तक मैं मौजूद हूं, किसी को जुर्रत नहीं है कि मेरी उंगली उठा सके आपकी जात पर। बरादरानी इस्लाम, अदब का ये जो माहौल है जब ये आगे बढ़ता है तो हम देखते हैं कि नबी करीम साहिब औलाद के फर्जंद इमाम हुसैन पाक जा रहे हैं और उनके पांव जहां जमीन पर लगते हैं एक बच्चा पीछे पीछे चल रहा है और वो मट्टी उठाकर अपने सर पे मलता है, बार बार सर पे मलता है। तो सहाबा ने भी वो मंजर देखा, नबी पाक ने भी वो मंजर देखा, तो मेरे आका ने फरमाया जान लो ये बच्चा जन्नती है। क्या वजह है? कहा ये मेरे हुसैन के कदमों से लगी मट्टी का हया करता है, इसलिए ये जन्नती है। एक बार उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा तो सिद्दीका तैयबा ताहिरा सलामुल्लाह अलैहा ने कहा बाबा सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह अन्हु से कि जब मौला अली आ जाएं तो आप हमें देखते ही नहीं हैं, मौला अली को देखते हैं, टिकटिकी बांध के देखते हैं, बड़े तसलसल बड़े एहतराम से देखते हैं, अब अपने शेख का एहतराम कैसे करना है ये मौला अली शेर खुदा के मुरीद हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर कैसे बताते हैं। अर्ज करते हैं कि ए उम्मुल मोमिनीन जब तक अली मौजूद होते हैं, चूंकि मैंने गदीर के मकाम पर आपकी बैत की थी और कहा था अंता मौला या फिर दुनिया व आखिरा या अली, ए अली आप दुनिया और आखिरत दोनों में मेरे मुर्शिद और पेशवा और रहबर हैं, मेरे वली हैं, मेरे मौला हैं, मैंने चूंकि गदीर के मकाम पर बैत की सर के कानों से आका को ये फरमाते सुना है अन नजरो इला वजह अली के निबादा, अली के चेहरे को तकना इबादत है, जब तक अली मौजूद होते हैं मैं किसी और तरफ नहीं देखता, इसलिए कि अली का चेहरा देखता हूं इबादत में मसरूफ रहता हूं। हजरत सैयदना फारूक आजम आप किस तरह अदब करते हैं अपने पेशवा का? एक बाहर से रोम से एक काफिला आया हुआ है और आपने अपनी जौजा से कहा कि भाई किसी को अंदर नहीं आने देना, बड़े अहम सल्तनत के अमूर निपटा रहा हो। आपके फर्जन हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर आए, बीवी ने रोक दिया, दूर से इमाम हुसैन ने वो मंजर देखा। इमाम हुसैन ने कि भाई ये तो जौजा आपकी अहलिया अपने फर्जंद को रोक दिया अंदर जाने से, तो मैं कैसे जा सकता हूं? बस दूर से देखा और पलट गए। सैयदना फारूक आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने भी ये मंजर दूर से देखा कि इमाम हुसैन भी आ रहे थे और वो वहां से हट गए हैं। अब
पार्लियामेंट पूरी है फारूक आजम के पास बैठी हुई, बाहर के सफीर भी आए हुए हैं, 36 लाख मुरब्बा मील हुकूमत, वर्ल्ड इस्लामिक सुपर पावर के हुक्मरान जूतियां पहनना भूल गए, खड़े हुए और भाग रहे हैं, पीछे भाग रहे हैं, मदीना की गलियों में आगे आगे हुसैन पाक है, पीछे पीछे उमर फारूक और पीछे पूरी मुसलमानों की कैबिनेट है, काबीना भाग रही है। लोगों ने उमर फारूक को रोका, कहा उमर थोड़ा अकल को भी देख लें, कोई हिकमत के और दानाई के भी तकाजे होते हैं, ये एक बच्चे के पीछे कैसे आप भाग रहे हैं, आप अमीरुल मोमिनीन हैं, बादशाह वक्त हैं। आपने फरमाया लोगों तुम्हें क्या खबर, इसी मदीना में मैंने हुसैन के पीछे मुस्तफा को दौड़ते हुए देखा है, मैंने तो अपने आका को हुसैन के पीछे भागते देखा है, मैं उस हुसैन का अदब और एहतराम क्यों ना करूं जिसके लिए मेरे आका भी दौड़ा करते थे, अल्लाह के सजदों को तूल देते थे, खुदा का खुतबा जिसके लिए छोड़ दे वो हुसैन पेशवा है और मैं उसके लिए ना दौड़ूं। बरादरान इस्लाम, इस अदब और इस एहतराम को अगर किसी और सम्मत में देखना जाए तो शबे आशूर, क्योंकि हमारे जद हैं और इसी माह मुकद्दस में उनकी विलादत भी हुई, मौला हाजी अब्बास, एक छोटा सा मंजर देखकर अदब का गुफ्तगू को गालिबन अब मेरा वो टाइम भी सिमट रहा होगा, मैं उस तरफ ला रहा हूं। शबे आशूर इमाम आली मकाम ने फरमाया चराग गुल कर दे, तवील खुतबा दिया कि यजीद मेरे खिलाफ है, आले पैंबर के खिलाफ है, ए असहाबे पैंबर, उसमें हजरत हबीब इब्ने मज़ाहिर 80 साल के बुजुर्ग सहाबी भी मौजूद हैं, कहा कि आप सब चले जाएं, यजीद मेरी जान का दुश्मन है, मैं तुमसे राजी हूं, मेरा नाना तुमसे राजी, मेरे बाबा अली तुमसे राजी। तो ये सारा खुतबा देने के बाद फिर फरमाया अगर किसी को खौफ है ना, शर्मिंदगी है, वो एक बनु हाशिम के नौजवान का हाथ साथ पकड़े और लेकर चला जाए, मैं बनु हाशिम से भी राजी, तुमसे भी राजी हूं। सारा फिर आपने सर को झुका लिया और इतनी देर खामोश रहे कि जितने जाना था वो आखिरी घाटी अबूर न कर जाए, तब तक आप मौला हुसैन खामोश रहे। उसके बाद एक जुमला कहा, अगर वो जुमला आप साहिब ईमान लोगों के दिलों को ना हिला और जगा सके और आपको ये ना पता चले कि अहले बैत अतहार से वफादारी कैसे करनी है, अपने शेख अपने मुर्शिद अपने पेशवा से कितना वफादार होना चाहिए, ये करबला में शबे आशूर हजरत मौला गाजी अब्बास ने बताया। इमाम हुसैन ने जब सबको रुखसत कर दिया और तवील तरीन खामोशी के बाद जुबान हरकत में आती है और कहा अब्बास चराग रोशन कर दो, अब्बास चराग रोशन कर दो, क्योंकि मौला हुसैन जानते थे सब जा सकते हैं, सब छोड़ सकते हैं, सब वापस हो सकते हैं, मेरा अब्बास कभी नहीं जा सकता, मेरा अब्बास कभी नहीं जा सकता। ऐसी बैत की अपने शेख इमाम हुसैन के हाथ पर कि जो जब जब जो मुश्किल आई गाजी अब्बास हुसैन के कदमों पे मिले, कभी हुसैन के साथ भी खड़े ना हुए। इमाम हुसैन को जिंदगी भर ख्वाहिश रही कि अब्बास कभी एक बार भाई भी तो कह लो, आप कहते नहीं मैं गुलाम हूं आपका, मैं गुलाम हूं आपका। लोगों यह बैत अतहार की गुलामी थी जिस फख्र ने आज उम्मत मुसलमा के सीनों में ईमान मौजज़न किया। हजरत सुल्तान हिंद ख्वाजा अजमेरी ने तलवार और दालन गलौत के जरिए इस्लाम हम तक नहीं पहुंचाया, उन्होंने अपने किरदार और निगाह से इस्लाम पहुंचाया। कहा जाता है 90 लाख को कलमा पढ़ाया, आज उनकी 10वीं 11वीं पुश्त है, हिंदुओं का राज है हिंदुस्तान पर, पूरी ताकत हिंदुओं के पास है, लेकिन आज उस 11वीं पुश्त के सीने से भी कोई ला इलाहा इल्लल्लाह नहीं निकाल सका, इसलिए कि अल्लाह का इरफान मोहम्मद अरबी पर ईमान हजरत ख्वाजा अजमेरी ने अपनी निगाह के जरिए अता फरमाया था। लोगों आज ख्वाजा अजमेरी के सीने का फैज, आपके खून का फैज इस सरजमीन में पोठवार में हुजूर किबला आलम किबला दीवान साहब की मौजूद सूरत में हमारे पास मौजूद है। आओ इस फैजान मोहम्मदी को पहचानो और फिर वो एहतराम करो जो एहतराम सहाबा ने हमेशा किया है, जब उम्मत ने किया है।
एक शामी काबे में आता है। हजरत इमाम जैनुल आबिदीन बुढ़ापे में लाठी कांपती लाठी लेकर खड़े हैं, वो पास आता है, कहते हैं हजरत जो आपने ये लाठी हाथ में पकड़ी हुई है इसमें रसूलुल्लाह की खुशबू आ रही है। हजरत इमाम जैनुल आबिदीन तड़प उठे, आपने फरमाया बदबख्त तुम्हें इस लाठी की निस्बत रसूल से नजर आ रही है, ये जिस हाथ में ये लाठी है क्या तुम्हें ये नजर नहीं आ रहा कि इस हाथ में दौड़ने वाला खून खूने मोहम्मद है, इस हर बाल के नीचे जो खून है गर्दिश कर रहा है ये आले मोहम्मद और मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खून है। अरे तुम्हें लाठी की निस्बत रसूलुल्लाह से नजर आ रही है, ज़ैनुल आबिदीन का रसूल से ताल्लुक तुम्हें नजर नहीं आ रहा। ये इब्तिदाई दौर है, करबला में करबला खत्म नहीं हुआ था बल्कि करबला फरमाया कुल्लु यौमिन यौमिन आशूरा बकुल्लु अर्दिन अर्दिन करबला। इमाम हुसैन ने फरमाया, इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने फरमाया था हर दिन दसवीं मुहर्रम है और हर जमीन करबला की सरजमीन है। तुम्हें अपने किरदार से और अपने ईमान से साबित करना होगा तुम आले पैगंबर के साथ हो या आले पैगंबर के दुश्मनों के साथ हो। आज भी जो बेपीरे और बेहुजूरे हैं वो अपने पेशवाओं का जिक्र उनके उर्स मना रहे हैं, वो उनके लंगर चला रहे हैं। तुम्हें मुबारक हो, तुम उन शास्तानों के गुलाम हो जहां से लंगर रोजे अव्वल से हुसैन के नाम का चल रहा है, जहां गुलामी हुसैन के नाम की दी जाती है, जहां पर तस्बीह हुसैन के नाम की पढ़ाई जाती है, जहां सुल्तानुल हिंद ख्वाजा अजमेरी यही सबक देकर गए कि शास्त हुसैन बादशाह हुसैन हुसैन दी पनास्त हुसैन सरदाद नदाद दस्त सरदस्त यजीद हक्का के बिनाए ला इला अस्त हुसैन। लोगों आओ अपनी इस निस्बत को इतना मजबूत कर लो कि हर दौर और हर दौर के यजीद के मुकाबले में तुम्हें ये पता हो करबला सजाने वालों के वारिस कौन है, करबला सजाने वालों की औलाद कौन है और करबला सजाने वालों की हकीकी पहचान और तारुफ कौन है। बरादरान इस्लाम आज इन निस्बतों को जिंदा रखने की जरूरत क्यों है, इसलिए कि कुरान ने कहा यौमा नदो कुल्ला उनासिन बे इमामेहिम। याद करो कयामत का दिन जब हर कौम को उसके इमाम और पेशवा के साथ बुलाएंगे, और इसके तहत मुफस्सरीन ने लिखा कि जब तक आइम्माए ताहिरीन मौजूद थे तब तक उनके जलाओं में उस दौर के गिरोह आएंगे, लेकिन आइम्माए ताहिरीन के बाद उन्हीं की आल औलाद में से हर दौर में मसनद नशीन आले पैगंबर मौजूद होंगे। तो जिस जिस सैयद जादे के हाथ में जिस जिस का हाथ होगा कयामत को वो खड़े होंगे सैयद जादे, और उनके पीछे उनका लश्कर उनका गिरोह मौजूद होगा, और जिनका कोई शेख कोई रहबर कोई निस्बत नहीं होगी मन ला शैखा लहू फशैखहु अश्शैतान, जिसका कोई रहबर और रहनुमा ना होगा वो शैतान के पीछे, और शैतान ने जन्नत में नहीं जाना। आले पैगंबर की विरासत है जन्नत और शैतान की विरासत है जहन्नुम। जन्नत का रास्ता इधर है, जो आले रसूल हैं जो सैयद हैं जो खूने रसूल हैं। और बरादरान इस्लाम आखिरी बात, नबी सही बुखारी के अल्फाज मन आद अली वलीयन फकत आजन तो हूँ बिल हर। अल्लाह के महबूब ने फरमाया कि अल्लाह फरमाता है जिसने भी मेरे वली से दुश्मनी की मैं रब उनसे ऐलान जंग करता हूँ, मैं रब उनसे ऐलान जंग करता हूं। आम वलीउल्लाह से जो दुश्मनी करे रब उससे जो है वो ऐलान जंग करता है, और जो इनके आसादात के जद्दे आला मौला अली शेर खुदा सवा लाख सहाबा में जिनकी विलायत का ऐलान मोहम्मद अरबी हाथ में हाथ लेकर लहराकर फरमाए मन कुन तो मौला हो फहाजा अलीयुन मौला, जिसका मैं मौला जिसका मैं वली उसका अली मौला,
तो जो मौला अली से दुश्मनी करे, जो उनकी आल औलाद से दुश्मनी करे, यकीनन रब फरमाता है मैं रब उनसे ऐलान जंग करता हूँ, तुम उनको अपना पेशवा बनाओ, तुम्हारी किस्मत। हम सुबह कयामत तक इंशाअल्लाह आले पैगंबर से जुड़े हैं तो जुड़े रहेंगे। लेवाउल हम का झंडा जब मौला कायनात के हाथ में लहराएगा तो उन्हीं की आल के जलों में इंशाअल्लाह हम दाखिले जन्नत होंगे। की मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, की मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लाहो कलम तेरे हैं। वमा अलैका अल्लाह।